सो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। वेरी अच्छी तरह हम लोग लेके आ चुके हैं न्यू वीडियो। सो गाइस, जैसा कि आपको याद होगा कि हमने अपने एग्जीबिशन के लिए हमने अपनी कार दी थी, तो आज हम उसका प्राइस जीत चुके हैं। तो अब चलते हैं, फटाफट कोई गाड़ी यहाँ से उठाते हैं, बढ़िया बिगॉटी चिरॉन विरॉन। यहाँ आ रही गाइस फरारी या पोर्शियो, जो भी होगी भाई, देखते हैं, उठाते हैं इसको फटाफट और निकलते हैं। रुक जाओ अंकल जी। हाँ रुक गए, अच्छे से रुक गए, वरना वरना इनको बजा दिया जाता अभी। देख रहे हैं भाई कितना औसम है भाई। और गाइस, अब हमने अपनी ज़्यादातर कारों में, मतलब सारी कारों में, इंडियन कार, सुपर बाइक्स, सुपर कार, सब में फिट करवा दिए हैं कि जब हमारे टैंक फुल होगा तब उसका वो बोले, अरे भाई भाई बुगाटी चिरॉन लेंगे हम तो। अरे अरे, ये क्या हो रहा है भाई? आत्मा वात्मा है क्या इसके अंदर? दूसरा वाला भी दरवाज़ा खुला। भाई कुछ तो गलत थी इस गाड़ी में। जब मैं उतर रहा था तो ऐसे लगा कोई चढ़ रहा है उस पर। चलते हैं बढ़िया बुगाटी अपनी चिरॉन से, मज़ा आ जाएगा गाइस। ओह माय गॉड, ऐसा अब मतलब चलते हुए ऐसा लग रहा है कि मतलब आगे जैसे जैसे हम बढ़ रहे हैं वैसे वैसे सूरज आ रहा है। प्लेन को अपनी बढ़िया तरीके से ले के चलते हैं और लेके आते हैं हम गाइस। कल रात ही में आना हो पाएगा हमारा, क्योंकि आधा दिन तो वहाँ जाने में लग जाएगा। गाइस आपको मिलते हैं। तो गाइस हम लोग आ गए हैं, गए हैं। देखें अगर हमारी बुगाटी बढ़िया तरीके से यहाँ खड़ी होगी, नहीं है फिलहाल तो बुगाटी हमारी यहाँ नहीं है। तो पहले चलते हैं रोड पे कहीं। अरे हाँ, बुगाटी जी, बुगाटी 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 चिरॉन बढ़िया गाइस हमें यहाँ तरीके से मिल चुकी है। प्लेन को उतारते हैं यहीं पे। बुगाटी कहाँ रह गई भाई? खड़ा नहीं हो पा रहा हूँ मैं क्या? अरे कहाँ चाचा जी ठोके दे रहे हो आप बिल्कुल तरीके से? गाड़ी लो थोड़ी यार अंकल जी, देखें कैसी गाड़ी है, रुक जाओ। हाँ तो गाइस, हमें अब डोनाल्ड ट्रम्प जी को भी मतलब वो कार इतनी पसंद आई है कि उन्होंने कहा है मैं तो ये रख ले रहा हूँ। और 99 यूनिट, मतलब 100 यूनिट उन्हें चाहिए, ये 1 यूनिट वो रख ले रहे हैं। उन्हें 99 यूनिट देनी पड़ेगी, मतलब भयंकर। और पैसा तो डॉलर्स में वो पे करेंगे, यूएस डॉलर, और हम खर्च करेंगे कैनेडियन डॉलर में। प्रॉफिट ही प्रॉफिट, प्रॉफिट ही प्रॉफिट है अपना। ज़रा यहाँ अपने असिस्टेंट कमिश्नर जी के 2-3 चाय वाय पी ले बढ़िया तरीके से। कहाँ रह गए असिस्टेंट कमिश्नर? बढ़िया तरीके से भैया उनका चाय पी लो और चलते हैं। अभी तो इस शहर में रात शुरू हुई, जहाँ तक मेरे ख्याल से। हाँ, अभी तो रात यहाँ शुरू हुई, और मतलब अभी काफ़ी टाइम है हमारे पास सुबेरे होने का। अब मैं कमिश्नर से बात करूँगा कि मेरी रात की शिफ्ट कर दें। अभी 1 मिनट गाइस, मैंने तो उनसे ऑर्डर तो ले लिया, लेकिन अब वहाँ तक हमारी 99 यूनिट जाएंगी कैसे, समझ में नहीं आ रहा है। पहले गाइस एक बार अपना ट्रक बुलाते हैं यहाँ पे और देखते हैं, टेस्टिंग करते हैं उसकी। हमारा टॉमी भी आ गया और हमारा ट्रक भी आ गया। चलते हैं बढ़िया तरीके से। अरे यार, ये हमारे पीछे आएगा। अरे ट्रक था यार, इसको पता नहीं था ट्रक है।
Hello, Mr. Akshat. Your truck's fuel tank will be empty in 5 minutes. तो गाइस देखा आपने गाइस हमारा टैंक 5 मिनट में मतलब खाली होने वाला है। तो अब ले चलते हैं इसको फटाफट फ्यूल फिल करवाते हैं इसका। Dear Akshat, your tank will be empty in 5 minutes. बार रिमाइंडर दे रहा है। Dear Akshat, your tank will be empty in 1 minute. Please refill it or you have to run out of it. Dear Akshat, your tank will be empty in 30 seconds. Dear Akshat, your tank is empty in 3, 2, 1, 0. तो गाइस हमारा पूरा टंकी खाली हो गई है। उसकी से हमारा फ्यूल मतलब गाड़ी बंद हो गई है। भाई फुल टैंक कर दे मेरे भाई। योर फ्यूल इज बीन रिफिलिंग। कहाँ योर टैंक इज इन refilled. Please go to the fuel pump once more. Bar bhai. Your tank is refilling. Please wait ahead. Your tank is being full refueled. Thanks for the fuel. Now your tank has been full from your fuel. भाई इसमें तो बैठ के ऐसा लग रहा है कि मतलब जितनी आगे हम जा रहे उतनी देर उतना सूरज जा रहा है। ठीक। अरे भैया जी के घर में ठोक दिया अपने। थोड़ा ले चलते हैं उसको घुमाते हैं थोड़ा। Oh my goodness. देखते हैं गाइस लैम्बोर्गिनी का क्या हाल होता है। Oh my goodness गाइस, जो कुछ भी उसमें से निकल सकता था गाइस वो निकल चुका है। तो गाइस आज के लिए बस मिलते हैं कुछ नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम डोनाल्ड ट्रम्प जी को उनकी डिलीवरी करेंगे। So bye. Don't forget to like, share and subscribe. गाइस आप में से 99% लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं मेरी वीडियोस को। व्यूज़ आ रहे हैं मेरे पास पर सब्सक्राइब आप नहीं करते। प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करें प्लीज़।